our session, folks. Now, today we have this thing written in the Hindu. We have quite a bit of news. At the same point of time, even in Express, we have 2-3 important articles. So it might take a little bit of time to cover these things. And I hope by now you have already started to maintain your diaries, your quotation diaries. What I'll ask the team to do is that the previous quotations that we have given, or anecdotes that I've asked you to write, you can note it down from there. Now, for those who have 2025 as an attempt, I would suggest that you also start to go through, because this is the time when you have your mid-semester break. You should also start to go through certain non-fiction texts. So you can start with a book by Dr. Anil Swaroop. This is Ethical Dilemmas of a Civil Servant. Now he has three books, but and after going through two of them, I thought they're a little repetitive in some ways, but Ethical Dilemma was a good text to go through. So and in that also, you don't need to go through everything. You can read it in 3-4 days if your reading speed is good enough. I've already dictated some of the cases from there. You can also note down if you find some cases, important cases, you can take it down. For example, I remember that one of the ethical dilemmas that he clearly points out is that when a bureaucrat has to host parties, so during hosting of these parties, the money actually comes from the treasury, the state treasury. Similarly, using official this thing, official car for non-official work. So these are typical issues where you have ethical dilemmas, and he also suggests how to solve them as well. So he says that in the short run, you might have to bear certain consequences in forms of transfers, in forms of inconvenience, but in the long run, he says, it always pays to be honest. But being honest in itself, this funny quote by him, being honest by itself also doesn't pay, because you also need to know how to protect yourself. He's put example of the coal secretary, who was a very honest officer, but in the Colgate scam, he was put behind bars. So there are ways through which you need to work out. Then you can go through this particular text. Maybe next week I'll give you another text to read in 4-5 days. You can then pick up that for your other things. So this is, we can simultaneously build our repertoire for ethics. So let's start our day, folks. We have all, most of the members there. Now let's start with our meditation. And before meditation, I would like you to see, some of you have again asked me about how to compile your current affairs. I would say that I've seen all of them now, and from what I see is forum and IS Parliament. I personally believe a combination of both of them, I mean, wins it, because they're covering multiple areas, and I don't think you can cover more than that. But at the same point of time, if you see forums current affair notes, they're too long. So there are certain things that you need to remember. You can shorten that up. Maybe you can have notes on Evernote or any of these note making apps, and only use the text that you want, and the other text can be avoided. And it needs to be, and if you are printing it out, it needs to be concise, folks. So the orientation of the orientation of the page should be narrow. So the way that I sent you that notes, that first I made it in Word, but in the Word also I changed the margin to narrow, and then I tried to put everything in three pages. That way, at least you can keep it short. And you'll realize this at a later point of time, when you need the revision. It always pays if you have very short notes, if you have very concise notes. You can't flip through multiple hundreds of pages. So with that, let's start our meditation, folks. A couple of you are new to the session,
So for meditation, again, focus on your breath. You can have assisted meditation. You can hear music if you want, and if you can't, then you and if you don't want to use music, then you can just focus on your breath for 10 minutes. And it is not possible. Usually, it's not possible that your attention will not waver off. But the idea is to realize that your attention is wavering off and bring it back to your only your breath, taking a deep inhalation and an exhalation. Okay, folks. I hope that you've written down your journal. Now, couple of things that I wanted to mention. Some of you have mentioned that you've not been able to sleep on time, and then waking up is a problem. And invariably, I've asked you whether you've been working out or not, and it has been a no. So, folks, if you really want to make use of the program that we have, you can't just cherry pick certain things that I'll only do newspapers here. I mean, until unless you have other major commitments. Like if you're preparing for CAT, then it's okay. If you're preparing for, say, Masters, some of you are preparing for next year's CUET, then it's okay. But if you're serious about UPSC, then you can't cherry pick things from this particular program. When I tell you that, yes, you have to go for a workout, you need to go for a workout. Be it swimming, be it, say, for me, as I told you, for me, it's heavy lifting. It can be anything where you are away from your books. That's a separate world that you have created. That's where you basically burn your energy, and it will help you have a peaceful sleep as well. And then you will realize that if you have peaceful sleep, then your learning outcomes will also improve. So there's no point sleeping at 12 and then coming for the class at 5. Instead, you then sleep till 6 or 7 and then have your own schedule. Okay, so don't have counterproductive studying techniques, folks. Now, let's start with our and why am I telling this? Incidentally, is I'll show you tomorrow. All my DAFs are already kept here. I took interview for around 100 students this year, both at my own platform as well as for Vajiram and Ravi. So among those 100 candidates, I personally, so we as a team, I mean, there were a couple of IAS officers, senior IAS, retired IAS officers, and there was a person by the name of Frank Pereira. You might have heard him on Rajya Sabha TV as well. So invariably, we used to give marks to every candidate. And what I have seen is the most confident candidates were ones who had one of these hobbies as working out or some kind of a physical activity. We used to ask questions on that, so it will give you one extra thing to write in your detailed application form in your interviews. नहीं तो आप डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म में, बहुत सारे ऐसे फॉर्म में आपको देखा जिसमें कुछ नहीं लिखा हुआ, तो आप क्या बोलोगे वहाँ डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म में कि मैं बहुत अच्छा लक्ष्मीकांत पढ़ लेती हूँ? विल इज दिस वॉट यू विल राइट कि मैंने जिंदगी भर किताबों से ही मैंने किताब ही देखी और किताब पे ही मेरी मेरी एंड हो गई है. सो देयर फॉर आई एम ट्राइंग टू इनकलकेट दैट सर्टन हैबिट अगर आपने कॉलेज में नहीं इनकलकेट करी है, सो दैट इज समथिंग दैट आई एम ट्राइंग टू इनकलकेट, एंड इट विल drastically change your life and your learning outcomes. Now, let's start with our newspaper folks. We'll start off with Hindu first today. No, not professionally. You can just mention. I mean, some people do it professionally, but this is not the age. You can't now do professional. I mean, sport as well as do for UPSC. Yeah, I'm starting with Hindu folks today because today Hindu has a lot of articles, so I'm starting it there. Now, Manipur issue we have already taken care of. Now let's go to the editorial page. Let's go to the editorial page of Hindu. Now, in the editorial page, you have useful first step. It's basically a committee, three-member panel committee, which has been set up. You can read that article. That is related to internal security.
So internal security में आई एम फॉरगेटिंग द नेम ऑफ देर इज़ वन IPS ऑफिसर एंड अ CAPF ऑफिसर हु हैव रिटन अ बुक. इट्स अ गुड बुक टू स्टडी. उन्होंने काफ़ी होलिस्टिकली कवर किया है इसके इस टॉपिक को. सो इंटरनल सिक्योरिटी आप वहाँ से भी पढ़ सकते हो. इनफैक्ट आपको वहाँ से एक बार नज़र मारनी चाहिए उसको. एंड उसमें मेजर इशू है. तो नॉर्थ ईस्ट का जो पूरा इशू है सिक्योरिटी का वो हर स्टेट का थोड़ा थोड़ा अलग है. बट मणिपुर और नागालैंड का सिमिलर इंटरनल सिक्योरिटी के इशूज़ हैं एंड दैट इज़ बी मैंशन. सो यू कैन रीड दिस पर्टिकुलर आर्टिकल बट आई एम नॉट गोइंग इन टू इट बिकॉज वी हैव रेड आई थिंक एटलीस्ट 15-20 आर्टिकल्स इन द लास्ट वन मंथ. नाउ द वन दैट आई वॉन्ट यू टू सी इज इंडियन पॉलिटी अ डेमोक्रेटिक डायग्नोसिस. दिस रिटन बाय हामिद अंसारी. नाउ दिस हैज अ नंबर ऑफ टॉपिक्स टू बी डिस्कस्ड दैट हाउ आर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी. और ये भी इसी थीम के पीछे काफ़ी सारे आर्टिकल्स हैव ऑलरेडी बीन पब्लिश दैट वी हैव सेट अप दिस न्यू पार्लियामेंट बट एन इंफ्रास्ट्रक्चर डज नॉट ऑटोमेटिकली आई मीन अपग्रेड द पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस. जस्ट बिकॉज यू हैव द बेस्ट कॉलेज डजेंट मीन दैट यू विल बी द बेस्ट स्टूडेंट. ठीक है. सो और यू विल सी दैट स्टूडेंट्स फ्रॉम NIRFM नीचे वाले कॉलेज के स्टूडेंट्स बहुत अच्छे होते हैं. सिमिलरली यहाँ पर भी है कि जस्ट बिकॉज यू हैड यू हैव कम अप विद अ न्यू फैंसी पार्लियामेंट डजेंट मीन दैट द पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी हैज इम्प्रूव्ड. और उसमें देर आर नंबर ऑफ इशूज. तो जब भी आपके पास ऐसी चीज़ें आएंगी तो आप कुछ कुछ पॉइंटर्स याद रख सकते हो कि ये पॉइंटर्स तो मैंने डालने ही है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के लिए जो एक मेजर कंसर्न है. एक कि आर वी गोइंग टूवर्ड्स अ डी फैक्टो प्रेजिडेंशियल सिस्टम. सी द वे दैट वी आर ऑपरेटिंग इज नॉट एज अ प्राइम मिनिस्टर सिस्टम बट एज अ प्रेजिडेंशियल सिस्टम. ठीक है. सो दैट इज़ वन इशू. बट यू कांट राइट पोलिटिकल स्टेटमेंट्स. ठीक है. मेक श्योर डोंट राइट पोलिटिकल स्टेटमेंट. डोंट टेक नेम्स. यू आर नॉट राइटिंग एन एडिटोरियल वेर यू कैन राइट द प्राइम मिनिस्टर्स नेम देयर. बट यू कैन जस्ट मैंशन that there is this trend towards moving towards a presidential system under the existing constitutional architecture. Then the other issue is number of working days. ये हमने already topic पे बात की हुई है कि we used to meet 1950 around 160 days an year. Now this is reduced to 60-70 days in an year. तो ये एक मेजर ट्रेंड है कि जहाँ पर दी पार्लियामेंट इटसेल्फ इज़ नॉट वर्किंग. सो नंबर ऑफ वर्किंग डेज देर इज वी सी अ डिक्लाइन. क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स. नंबर ऑफ पॉलिटिशियंस हु हैव क्रिमिनल बैकग्राउंड दैट हैज़ इंक्रीज. देन अनदर इशू इज मैटर्स सेंट टू सेलेक्ट कमिटीज. पहले होता था बहुत सारे इंपॉर्टेंट बिल्स को आप पहले सेलेक्ट कमिटीज़ पे भेजते थे. जॉइंट पार्लियामेंट्री कमिटीज़ पे भेजते थे वेयर दे यूज टू डिस्कस द बिल. आउटसाइड एक्सपर्ट्स आते थे. दैट यूज टू हैपन. बट आज के डेट में ये सब नहीं हो रहा है. सो विच शोज दैट देर इज़ सम डिक्लाइनिंग ट्रेंड इन द पार्लियामेंट्री द काइंड ऑफ प्रैक्टिस द डेमोक्रेसी दैट वी आर प्रैक्टिसिंग. तो ये एक मेजर इशूज़ आप देख सकते हैं. इससे आपको कुछ कोटेशन जो आप ले सकते हो. बिल्कुल लास्ट लाइन की एक कोटेशन है. यू कैन पिक इट अप इन योर राइट इन योर कॉपीज दैट अम्बेडकर्स. देर इज दिस अम्बेडकर्स 1952's लेक्चर ऑन कंडीशंस प्रेसिडेंट फॉर सक्सेसफुल वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी. ठीक है. तो एक बार ये अगर आपके पास टाइम मिले तो वो कंडीशंस वर्किंग फॉर सक्सेसफुल वर्किंग ऑफ द डेमोक्रेसी को आप देख सकते हो. एंड यू कैन राइट सम आंसर्स. जब आप आंसर लिखते हो ना इसको हम टेक्निक को बोलते हैं हुक. ये हुक वाली जो टेक्निक है ये एसेज में भी काम आ सकती है और कई बार सारे आंसर्स में नहीं मतलब एक दो आंसर्स में आप यूज़ कर सकते हो बट एसेज में तो डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो. दैट यू कैन यूज़ दिस काइंड ऑफ अ टेक्निक इन एसेज वेयर आप एंड में और स्टार्टिंग में भी कुछ क्वेश्चन के साथ शुरू करो एंड एंड भी क्वेश्चन के साथ कर दो. नाउ दिस इज़ वन ऑफ द टेक्निक्स. ये कई बार मूवी मेकिंग में भी आती है. फॉर एग्जाम्पल वन ऑफ माई फेवरेट डायरेक्टर्स इज क्रिस्टोफर नोलान. तो क्रिस्टोफर नोलान की जब आप मूवीज़ देखोगे तो कई बार आपको लगेगा कि एंड उसने ऐसे जैसे इंसेप्शन है एक मूवी बड़ी अच्छी है उसका एंड ऐसे छोड़ दिया कि यू डोंट नो वॉट इज़ द एंड. तो कई बार पीपल गेट एक्साइटेड विद द एंड कि अच्छा वॉट इज़ द कंक्लूजन दैट इज़ ट्राइंग टू से. तो दिस इज़ वन ऑफ द गुड वेज टू गेट गुड मार्क्स इन योर एसेज. Now, let's come to the article.
one thing that you can again note here is B.R. Ambedkar's, if you see the first column, fourth paragraph, B.R. Ambedkar had emphasized that eventual objective of social democracy is the trinity of liberty, equality and fraternity. Another small line that you can pick up and use in multiple places, that social democracy, वो social democracy, political democracy, सबके बारे में बात करते हैं, but social democracy is based on liberty, equality and fraternity. Then again, the next part of the article talks about the decline in the effectiveness of the parliament. It has lost its effectiveness as an instrument of scrutiny, accountability and oversight. और उसकी वजह से हमारी debate और dissent दोनों ही curtail हो रहा है. Then, if you go to the second column, just before Hindutva and development, there is this section that you can quote in ethics. ठीक है, कि जो politicization of bureaucracy है, ये बहुत ज़्यादा important हो गया है. In bureaucracy these days, what matters is what kind of a political view you have. And depending on that, will your fortunes be determined? Okay. So if you see, there was a letter statement of a letter written to the president by a group of formal civil servants, expressing concern over attempts by the government to change the character of civil servant and its functioning, leading to civil servants being torn between conflicting loyalties, thereby weakening their ability to be impartial. An important pointer that you can take for your ethics I mean section. Now for ethics again, since I was going through the copies of the toppers for last 2 years, people I would if you have time, and jab bhi aapke paas time mile weekend pe, I would urge you to read about Ambedkar's philosophy. Ambedkar ki kya philosophy thi, Gandhi ki philosophy, in fact Savarkar ki bhi aap philosophy dekh sakte ho, ki it's fashionable now these days. Then apart from that हिंदुइज्म एंड जैनिज्म को अच्छे से आप एक बार देख सकते हो. ठीक है, दीज आर सर्टन फिलोसफीज जो आपको पोलिटिकल एज वेल एज द जनरल फिलोसफी जो आप देख सकते हो, जो आप आंसर्स में और ऐसे में भी यूज़ कर पाओगे. ठीक है, तो आई मीन इफ यू हैव टाइम मे बी यू कैन गो थ्रू दिस. कुछ फिलोसफीज आपको पोलिटिकल साइंस में मिल जाएंगी, पोलिटिकल साइंस के स्टूडेंट से मिल जाएंगी, कुछ आपको फिलोसफी वालों से भी मिल जाएगी, और कुछ आपको ये लास्ट में जो मैंने आपको बताया, इसकी आपको फिलॉसफी ऑप्शनल वाला अगर कोई होगा तो वो दे देगा आपको. ठीक है, नहीं तो मार्केट में भी आपको मिल जाएंगे इनके फिलॉसफिकल थॉट्स. देन द नेक्स्ट इज ग्लोबल ऑर्डर एज टेक्नोलॉजी. टेक्नोलॉजी इज मच नीडेड पोल स्टार. अब there are certain things again in this article that you can note as a good data point. Ki world mein I was telling you about this concept of multipolarity, aur multipolarity mein aaj ki rate mein sirf pole jo hai country nahi reh gaye, multinational corporates bhi ho gaye. So if you see second column ke andar governing complexity and technology, if you see the valuation of the top 5 companies in the world, technology companies in the world, jinke paas koi borders nahi hai, these operate without borders typically, except for maybe European Union, कहीं पर भी data protection laws और data laws इतने strong तो है नहीं. So if you see the valuation of the 5 largest American tech companies, which is Google, Amazon, Meta, Apple and Microsoft, इनका जो valuation है वो more than $4 trillion है, which in itself will become the third largest country in the world, agar inko add kar lo. So this shows you the power that these companies also have, and the fact that we have no control over them. Okay, so what this article is basically saying is that the notion of the nation state, जिसमें हम define करते थे language के basis के ऊपर, boundaries के basis के ऊपर हम अपनी regulations करते थे, वो सब कुछ change हो रहा है, वो सब कुछ धीरे धीरे wither कर रहा है, and in the coming times it might wither away even more, the nation or the concept of nation state in the context of technology. So that is one thing. Or plus
यू कांट दीज ब्लॉक चेन्स एंड नॉन स्टेट एक्टर्स एंड पीयर टू पीयर नेटवर्क्स में यू कांट रियली आई मीन कंट्रोल दीज थ्रू लोकल लेजिस्लेशन, क्योंकि ये मल्टीपल जुरिस्डिक्शंस में काम कर रहे हैं, इसलिए आपके यहाँ पर लोकल लेजिस्लेशन चलेंगे नहीं. Then, so in the end, it talks about that there needs to be some architecture that we need to develop for regulation of these technologies. Okay, so and G20 is one of the good platforms where we should raise this area of how to regulate these tech companies which are operating in multiple jurisdictions. जैसे आप OECD में, यू कैन गिव एन एग्जाम्पल, जैसे आप OECD में BEPS के ऊपर काम करते हो, विच इज़ बेस इरोजन एंड प्रॉफिट शेयरिंग, क्योंकि एक कंपनी मल्टीपल कहते हैं टैक्स जुरिस्डिक्शंस में काम कर रही है, इसलिए हम OECD के थ्रू हम देखने की कोशिश करें, देर शुड बी सम मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स. सिमिलरली वॉट वी आर ट्राइंग टू से इज दैट देर शुड बी सम मिनिमम लेवल ऑफ रेगुलेशन ऑफ दीज टेक जायंट्स, सो टू से. And G20 is one of the good platforms where you can have seeing India's energy transition through states. This is again an article which is focusing on energy. अब energy के आपके पास हम आपको हमारे goals पता होने चाहिए that we have under the Paris Agreement we have this goal of और एक ये हम पढ़ेंगे, एक और हम अभी हम एक और energy के ऊपर हम एक और एक article पढ़ेंगे. So we have this goal under the Paris Agreement that we have signed up, that 50% of our climate change, 50% of our energy mix will come from non-fossil fuel electricity by 2030. Okay, ye hamara first goal hai. The second goal is basically net zero emissions by 2070. So, ye do major goals plus fir hamare carbon sinks ke upar goal hai. तो हर कंट्री ने अंडर द एजेस ऑफ पेरिस अग्रीमेंट हर कंट्री ने कुछ साइन अप किए हैं, कुछ गोल जिनको हम बोलते हैं नेशनली डिटरमिंड कंट्रीब्यूशन या इंटेंडेड नेशनली डिटरमिंड कंट्रीब्यूशन INDCs. ठीक है, तो ये जो हमारे जो वॉलंटरी जो हमने खुद उठाए हैं, हमने खुद पिकअप किए हैं कि हम ये गोल्स करेंगे, ये मीट करेंगे, उसमें स्टेट्स का रोल बहुत ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि अल्टीमेटली स्टेट्स आर दी वंस विच आर गोइंग टू इम्प्लीमेंट अ लॉट ऑफ दिस क्लाइमेट चेंज और फोरफ्रंट और क्लाइमेट चेंज के जो नेगेटिव रेपरकशन हैं वो भी स्टेट्स को ये सहने हैं, और जो अगर उनको ट्रांजिशन करना है टू अ मच मोर बेटर एनर्जी मिक्स तो वो भी स्टेट्स को करना है. तो वॉट वी आर सींग इज दैट सर्टन स्टेट्स आर एबल टू डू इट बट लॉट ऑफ स्टेट्स आर नॉट एबल टू डू इट. तो जैसे दे हैव टेकन द एग्जाम्पल ऑफ सोलर एनर्जी का प्रोडक्शन, हमने 2022 तक वी हैड दिस टारगेट ऑफ 175 gigawatts ऑफ सोलर एनर्जी, हम वी आर ऑलमोस्ट नियर बाय दैट पर्टिकुलर टारगेट, बट इफ यू सी द स्पेशियल एस्पेक्ट ऑफ एक होता है टेम्पोरल एस्पेक्ट, एक होता है स्पेशियल कि अक्रॉस स्पेस कैसे उसका डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है. सिक्स मेजर स्टेट्स, वेस्टर्न एंड सदर्न स्टेट्स, सिक्स मेजर स्टेट्स बेसिकली कंप्राइज मोस्ट 80% ऑफ दिस रिन्यूएबल एनर्जी. तो बेसिकली बाकी सारे स्टेट्स जो हैं दे आर नॉट एबल टू कॉन्ट्रीब्यूट टू इट, एंड उसके लिए वी वॉन्ट अ प्लेटफॉर्म वेयर ऑल दीज स्टेट्स आर ऑल्सो एबल टू कॉन्ट्रीब्यूट. एंड स्टेट लेवल स्कीम्स आर ऑल्सो वेरी गुड बिकॉज एट टाइम दी स्टेट लेवल स्कीम्स गो ऑन टू बिकम नेशनल लेवल स्कीम्स. दे हैव गिवन द एग्जाम्पल ऑफ PM कुसुम. Now, I want you to read about this particular scheme, PM Kusum. It's basically solarization of agriculture. Okay, so read about this particular scheme. But in general, what we are trying to say is that these good schemes and these good performing states can be now adopted at the national level as well. And we have this National Action Plan for Climate Change. And we also, in that National Action Plan for Climate Change, we have the State Action Plan for Climate Change. So states also needs to step up its contribution towards moving towards a better energy mix. So this article is basically talking about that it has to be cooperative method of working. Then the next article, if you want to read, you can read. Basically, it talks about the research output of China has now surpassed that of US.
तो इट इज़ बीन सीन इन नंबर की नंबर ऑफ साइटेशंस. जैसे आपने आपने कई बार देखा होगा कि कोई आर्टिकल होता है, टेक्निकल आर्टिकल होता है, तो उसके पीछे साइटेशंस होती हैं, बिब्लियोग्राफी होती है. तो साइटेशन की बेसिस पे कितने पेपर्स आप पब्लिश कर रहे हो, आपके पेपर्स की क्वालिटी किस क्वालिटी ऑफ जर्नल में जा रहा है, आपके पेपर्स की साइटेशन कितनी ज़्यादा है, देन नंबर ऑफ पेटेंट्स जो आपने फाइल किए हैं वो कितने हैं. एंड इन ऑल दीज पैरामीटर्स व्हाट वी हैव सीन इन द लास्ट फ्यू ईयर्स, चाइना हैज़ नाउ स्टार्टेड टू सरपास यूएस एज वेल, विच शोज द अमाउंट ऑफ ह्यूमन कैपिटल एंड टेक्नोलॉजिकल ह्यूमन कैपिटल दैट चाइना हैज कम अप विद. और एंड उसका उसका जो मेजर इनफैक्ट उसका जो मेजर फोटे है वो AI की तरफ जा रहा है. और AI में आई एम टेलिंग दिस फ्रॉम माई पर्सनल एक्सपीरियंस दैट when I was writing a paper for in my project, in my masters in AI, when I was writing this paper, invariably मुझे दिख रहा था कि Chinese लोगों ने काम किया हुआ है. They have put a lot of emphasis on artificial intelligence and a lot of emphasis on their higher research. So that is where we also need to pivot. हमारे यहाँ दो तीन इंस्टीट्यूशंस IITs और IIS अगर आप देखोगे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस तो काफ़ी अच्छा है, बट अदर इंस्टीट्यूशंस ऑल्सो नीड टू पिक अप इन टर्म्स ऑफ देयर रिसर्च आउटपुट. एंड दैट इज़ व्हाई यू विल सी हमारे यहाँ जो NEP आया है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है ग्रेजुएशन लेवल पे, आप तो ऑलरेडी पास आउट कर गए हो, बट द बैच दैट इज़ ऑपरेटिंग इन सेकेंड सेमेस्टर दिस ईयर, ये लोग फोर्थ जो इंक्वायरी होगा दैट विल बी कम्प्लीटली रिसर्च बेस्ड. तो वी आर नाउ ऑल्सो प्लानिंग टू पुट इन रिसर्च, बट अगेन इट शुड बी क्वालिटी रिसर्च दैट वी शुड टॉक अबाउट. देन कमिंग टू ट्रबल इन कोसोवो, कोसोवो इज अ कंट्री विच वॉज मेड आउट ऑफ सर्बिया, एंड सर्बिया वॉज बेसिकली वन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ यूगोस्लाविया. नाउ आई वॉन्ट यू टू सी, यूगोस्लाविया थी एक कंट्री अर्स्टवाइल, जब रशिया के अंदर एक कॉन्स्टिट्यूएंट होता था यूगोस्लाविया, अब रशिया के साथ में होता था एक कॉन्स्टिट्यूएंट. अब आई वॉन्ट यू टू सी कि यूगोस्लाविया जो है वो कौन कौन सी कंट्रीज में बटा. इस कंसेप्ट को बोलते हैं बैल्कनाइजेशन, ठीक है. तो इन देंस क्योंकि ये बैल्कन वाले रीजन में, आई वॉन्ट यू टू सी ऑल दीज कंट्रीज कि ये कौन कौन सी कंट्रीज हैं. फॉर एग्जाम्पल अर्मेनिया, बॉस्निया, क्रोएशिया, देन हर्जेगोवानिया, ठीक है, स्लोवानिया, स्लोवाकिया एंड कोसोवो, तो मैसिडोनिया, ठीक है. मैंने इसका एक नुमेनिक याद किया था इसलिए मुझे आज से इतने सालों बाद भी अभी भी याद है, ABC डबल एस डबल एम के, आई मीन आई समाओ बाई दी वे ऐसे ही आपको मैपिंग याद होगी. अगर आप सोच रहे हो कि आपको मैप रट जाएगा बिना निमोनिक्स के, नहीं रटेगा अनलेस यू यूज सम अदर टेक्निक, बट सम कुछ ना कुछ टेक्निक तो आपको यूज़ करनी पड़ेगी वर्ल्ड मैप याद करने के लिए. तो आज मैं 2017 से आज ये रिकॉल कर रहा हूँ, आई स्टिल रिमेंबर इट. सिमिलरली आपको कैस्पियन सी हो गया, सी ऑफ अजोव हो गया, ये आपको मेजर एरियाज जो हैं आपको याद पता होने चाहिए कि इनके और आसपास की कंट्रीज कौन सी है. तो बैल्कन्स देखो, उसके आसपास के सीज देखो, जैसे एजियन सी है वहाँ पर, ठीक है, वो आप एक बार पूरा मैप बनाओ. और एज आई टोल्ड यू जो आपकी मैप बुकलेट है उसके अंदर आपको ये सारी कंट्रीज मार्क करनी है कि ये कहाँ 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 है, ठीक है. बाद में जब आप ज्योग्राफी करोगे तो आपको देखना पड़ेगा डैन्यूब फॉर एग्जाम्पल कहाँ कहाँ से, कौन कौन से कैपिटल से गुजर रही है. सो ऑल दिस इज इम्पोर्टेंट, सो जस्ट रीड दैट. अपार्ट फ्रॉम दैट वॉट इज हैपनिंग इन दिस पर्टिकुलर न्यूज़, वो हमारे मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इफ़ यू वॉन्ट टू रीड इट गुड, बट आई जस्ट टेल यू कि सर्बिया जो है वो टिपिकली दिस पर्टिकुलर कंट्री वॉज ट्रेडिशनली क्रिश्चियन एंड ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन बेस थी, बट इसका एक पार्ट जो था वो ऑटोमन एम्पायर में चला गया था और फिर वहाँ पर ये क्या कहते हैं, इट बिकेम अ मुस्लिम ओरिएंटेड कंट्री. तो यहाँ पर अब 2008 में, उससे पहले भी बहुत बार इशू हुआ है इस पूरे रीजन में. तो 2008 में कोसोवो है डिक्लेयर इट सेल्फ टू बी एज इंडिपेंडेंट, टू बी एन इंडिपेंडेंट कंट्री विच वॉज रिकग्नाइज बाय ऑलमोस्ट 100 कंट्रीज. एंड बट अभी भी कोसोवो में जो नदन कोसोवो है उसमें दे आर मच मोर इंक्लाइंड टूवर्ड्स सर्बिया, और सदन कोसोवो अलग हो रहा है, ठीक है. तो कोसोवो इज़ ऑल्सो नॉट वेरी होमोजीनियस. तो अब वो जो नदन कोसोवो है वहाँ पर काफ़ी प्रॉब्लम है,
इन टर्म्स ऑफ कुछ कुछ इशूज़, टैक्सीज को लेके इशूज, नंबर प्लेट्स चेंज करने को इशूज, एंड देन वो नदन कसोवो वाले लोग कहीं पर भी टैक्स नहीं देते, ना तो वो सर्बिया को टैक्स दे रहे हैं, ना वो कसोवो को टैक्स दे रहे हैं. सो देर आर मल्टीपल इशूज, बट पर्सनली आई डोंट थिंक दिस वेरी इंपॉर्टेंट इशू, एक्सेप्ट फॉर द फैक्ट कि एक ये वाला इशू और दूसरी की मैपिंग के लिए. और दूसरा सर्बिया जो है, दिस इज अ पोटेंशली अ टेंडर बॉक्स. वाई बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट सर्बिया हैज़ अ लॉट ऑफ सपोर्ट फ्रॉम रशिया. सो इफ रशिया वॉन्ट्स टू आई मीन एक और फायर पॉइंट अगर यूरोप के अंदर लगाना चाहता है, तो रशिया के लिए 2 मिनट का काम है कि वो सर्बिया को बेसिकली थोड़ा सा आर्म कर दे, एंड अनदर देर इज अनदर फ्लैश पॉइंट इन यूरोप दैट विल बी क्रिएटेड. सो दैट इज द अदर इम्पोर्टेंस ऑफ दिस पर्टिकुलर न्यूज. देन डीकंस्ट्रक्शन थ्योरी, अगर आप देखना चाहते हो कि आप एब्स्ट्रैक्ट चीज़ें कैसे पढ़ सकते हो, कई बार होता है ना एब्स्ट्रैक्ट वो आते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, तो अगर आपको लगे कि हाँ मुझे लाइफ में बहुत टाइम है और आपको चैलेंज करना है अपने आप को कि अच्छा मैं ये समझ पाता हूँ नहीं समझ पाता हूँ, तो डीकंस्ट्रक्शन थ्योरी वाला आप आर्टिकल पढ़ सकते हो. वैसे यूज़ नहीं है, बट द शेयर सेंस दैट दिस टू मच गोइंग ऑन इन दैट पर्टिकुलर आर्टिकल. देन पेज नंबर 13, यू हैव सबमरीन डील. वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट इन यस्टरडेज क्लास, प्रोजेक्ट 75i. देन फ्रंटलाइन डैम ब्लोन अप, अगेन कुछ ज़्यादा वो नहीं है. Let's go to the Indian Express, folks. If you see the Indian Express, go directly to the editorial page. An arena called Asia. ठीक है. An arena called Asia. I want you to read about what is this Shangri-La dialogue. ठीक है. इसके बारे में सर्च करना है. इसमें कंट्रीज कौन कौन सी होती हैं इंपॉर्टेंट. और Shangri-La dialogue is basically a premium फोरम जहाँ पर डिफेंस मिनिस्टर्स ऑफ एशिया गैदर टू डिस्कस मल्टीपल इशूज़. तो सिक्योरिटी इशूज़ को भी डिस्कस करते हैं, बट यहाँ पर मिनी लेटरल्स एंड बायलेटरल डिप्लोमेसी भी हो जाती है. ठीक है. सो दिस इज़ एन आर्टिकल विच टॉक्स अबाउट दैट हाउ दीज कंट्रीज आर बेसिकली विलिंग, जो कंट्रीज वैसे आर नॉट विलिंग टू कन्फ्रंट चाइना, द एशियन कंट्रीज, is because of the active involvement of US now in this particular area, in this particular region, they are at least able to have some kind of forum there where they can discuss that yes, China has misadventures in multiple geostrategic areas and it is kind of bullying other smaller countries. So uske bahut sare examples yahan par de rakhe hain, and that is what you can read. So for PSIR it's an important news, but also for GS point of view, Shangri-La dialogue basically again is one forum where these countries come together and discuss about especially defense, because defense ministers meet karte hain, defense issues, and this is one area where the countries are discussing about the adventurism of China and the bullying of China. Okay. Then defense on the table, again an important article, because ये जो defense वाले ties हैं आज की date में हमारे काफ़ी, जैसे France के साथ चल रहा है, इसके साथ चल रहा है, Germany के साथ चल रहा है, and you have with US as well. तो US का जो defense secretary थे, he was in India, and we already have this tag of major defense partner. And we are saying that critical technology को आप streamline करके जल्दी हमें provide कीजिए, because anyways we are going to be at the forefront of your Indo-Pacific strategy. You have to counter China, and to counter China we need to be at the forefront, for which we need technology, especially in the context that we can't now rely only on Russia. Because Russia and China are now warming up because of the Russian involvement in Ukraine. And you can easily foresee that the technology transfer will go from Russia to China as well. For example, हमने S-400 missiles ली थी वहाँ से. Now S-400 missiles China will also be able to get. So we need some kind of deterrence, and that deterrence should not be pure import वाली things. We want
दैट इट वी शुड ऑल्सो हैव दिस टेक्नोलॉजी ट्रांसफर. सो कोऑपरेशन होना चाहिए इन दैट, एंड दैट इज वॉट इज बींग मैंशनड हेयर. टू आर्टिकल, सेडिशन और बिट्रेयल बाय कपिल सिब्बल. सो दिस अगेन आर्टिकल इज टॉकिंग अबाउट, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. अच्छा, ये आप लिख सकते हो इस कहते हैं केस का नाम जिसके थ्रू सुप्रीम कोर्ट ने सेडिशन को होल्ड पे डाल दिया था. इट इज इफ यू सी द सेकेंड पैराग्राफ फर्स्ट कॉलम, इट इज वो बात करे वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया. वो बात करे वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया, इसको आप नोट कर सकते हो. दिस इज दी केस इन विच द सुप्रीम कोर्ट हैड स्टेड ऑल प्रोसीडिंग्स ऑफ सेक्शन 124A, एंड इट सेड दैट वी वॉन्ट दी ओपिनियन ऑफ द यूनियन ऑफ इंडिया वेदर दे वुड लाइक टू हैव दिस पर्टिकुलर प्रोविजन इन द स्टैट्यूट ऑर नॉट. तो बेसिकली उन्होंने देखो दो तरीके होते हैं. हमने जुडिशियल एक्टिविज्म के बारे में बात करी थी कल. सो देर आर टू वेज. वन इज दैट दे कैन डायरेक्टली डिक्लेयर दैट दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड रिमूव दिस, ठीक है, उसका कर सकते हो. हेयर द जुडिशरी वॉज अकोमोडेटिंग. द जुडिशरी सेड येस इफ द गवर्नमेंट इज विलिंग टू थिंक ओवर इट एंड देन डिसाइड वेदर दे वॉन्ट टू कीप दिस और रिमूव दिस प्रोविजन, वी विल कीप ऑल एक्शंस और ऑल केसेज इन अबेंस. But what now the second law commission, this 22nd law commission has done is, हमने already discussed के लिए, it has enhanced the term as well as made it more strict and also more complex, ठीक है. So वो अब inclination, tendency and inclination of violence and उसके बारे में बात कर रहे हैं, that any word spoken which causes disaffection or even has a tendency or mere inclination to incite violence. Now what is this mere inclination, what is this इवन टेंडेंसी. तो टेंडेंसी तो किसी भी चीज़ से आप यूज़ कर सकते हो. कोई आपने बंद किया, कोई आपने स्ट्राइक करी, तो वो भी टेंडेंसी, उसके अंदर भी आप लगा सकते हो सेक्शन 124A. तो और ये बताता है दिस आर्टिकल ऑल्सो सेज कि वाई इट वॉज 3 years एंड या लाइफ टाइम. इट्स बिकॉज कि पीपल ड्यूरिंग आवर इंडिपेंडेंस स्ट्रगल, पीपल हु सेड दैट दे रिपेंट वॉट दे हैड सेड एंड दे रिपेंट देयर एक्शन, तो उनको दे यूज टू लेट गो ऑफ, या फिर 3 साल की वो दे देते थे. एंड पीपल हु वर हार्ड कोर फाइटर्स दैट नो वी डोंट, हमने जो बोला ठीक करा, उनको लाइफ टाइम दे देते थे. एंड दैट वॉज गिवन टू द जज, द डिस्क्रिप्शन ऑफ द जज. तो दिस आर्टिकल टॉक्स अबाउट दैट, एंड दिस आर्टिकल ऑल्सो सेज दैट वी हैव सफिशियंट प्रोविजन अंडर सेक्शन 144 ऑफ CRPC, जिसमें मैजिस्ट्रेट के पास ऑप्शन होता है कि अगर उसको लगता है कोई इनसाइड वायलेंस हो रहा है तो आप सेक्शन 144 लगा सकते हो. So we have these fail back or fail safe mechanisms. You don't need this particular section in the 21st century is what this particular article is talking about. But as I told you, you have to write both sides of the story when you're writing any answer. Then recovery is uneven, scars remain. Again, folks, very important to understand the concept of critically evaluate. ये critically evaluation का जो वो है वो आपको टेक्निक आनी चाहिए. हमने बहुत सारी अच्छी चीज़ें पढ़ी कि GDP हमारा बहुत अच्छी तरह ग्रो कर रहा है, हमारा इस लास्ट क्वार्टर में मैनुफैक्चरिंग 4.2% से ग्रो कर रहा है, एग्रीकल्चर हैज़ बीन ग्रोइंग बाई 4% थ्रू आउट द ईयर, सर्विसेज इन द लास्ट क्वार्टर वॉज अराउंड 15-16%. ऑल ऑफ दिस वी सेड दैट ओके, इसकी वजह से हमने सरपास कर ली अपनी एक्सपेक्टेशन थी, एंड आर ग्रोथ रेट इन 2022-23 इज 7.2%. But at the same point of time, this article talks about the side which is not mentioned. ठीक है. In fact, I'll ask if you can join that particular class if you are in Delhi, and if given the permission, I also take lectures at IIPA, Indian Institute of Public Administration. तो वहाँ पर IRS की training, IRS और IRTS की training हो रही है. I'm due to give a lecture to them on 15th of this month, and it will be on Indian economy, and ye wale jo topics hain will be covered. You can ping me if you want to attend it, but first I need to ask that if outsiders are allowed as well to attend. So usually there is this one course there as APA course, jo senior bureaucrats ke liye hota hai, senior defense officers ke liye hota hai. तो वहाँ पर सम आई मीन वेरी सीनियर ब्यूरोक्रेट्स, आई रिमेंबर द जॉइंट सेक्रेटरी ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स
एंड एक और एडिशनल सेक्रेटरी थे, वो अपने बच्चों को लेके आते थे बिकॉज दे यूज दे वर प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज. सो आई आस्क दैट इफ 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 दे कैन अलाउ देन देन यू कैन प्रॉब्ली कम देयर एज़ वेल. नाउ दिस व्हाट दिस आर्टिकल इज टॉकिंग अबाउट इज दैट देर आर दिस चिंक्स इन दी ग्रोथ स्टोरी दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. फर्स्ट चिंक इज दैट FMCG products, FMCG जो फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स वाले जो प्रोडक्ट्स हैं, उन्होंने कहा है, कंपनीज ने कहा है कि दी ग्रोथ इज स्टिल लैगिंग इन दी रूरल एरियाज. रूरल एरियाज में अभी भी पिकअप नहीं हुआ एंड दैट इज ऑल्सो शोन इन दी कंजम्पशन डेटा. अगर हम कंजम्पशन का ग्रोथ देखेंगे, सो वन इज GVA का आपने ग्रोथ देख लिया, एग्रीकल्चर इंडस्ट्री सर्विसेज, बट जब आप GDP का ग्रोथ देखोगे, डिमांड का ग्रोथ देखोगे, तो कंजम्पशन विच कंप्राइज ऑफ 60% ऑफ योर ग्रोथ इंजन इज नाउ स्लोइंग डाउन. उसका ग्रोथ रेट इन दी इन FY23 वॉज जस्ट 2.8%. ठीक है, और स्पेशली बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट रूरल कंजम्पशन वॉज नॉट पिकिंग अप. ठीक है, और 70% ऑफ इंडिया लिव्स इन द रूरल एरियाज, सो विच शोज दैट वी हैव सम काइंड, इट गिव्स यू हिंट टुवर्ड्स दैट के शेप्ड रिकवरी. That one part of India is doing really well and is an outlier, but the majority part is not really doing well. ठीक है, दूसरा NREGA workers. NREGA में अगर आपका demand ज़्यादा होता है, again that shows distress in the rural areas. Because NREGA people will only work there and there is nothing at hand. So remember, NREGA is the fallback insurance option for working. And if the demand for NREGA is increasing, it shows distress in the rural economy, and that is what we are seeing. That despite that, the fact that COVID is over, NREGA ka number of work jo demanded work hours hai aur jo work days hai, it's even higher than pre-pandemic times. Then PLFS data also shows that urban labor force jo hai wo bhi kam ho gayi hai. Which basically means that formal sector ke andar, what this article is talking about is that non-farm sector mein informal enterprises ke andar employment jo hai wo kam ho rahi hai. It talks about the opposite. PLFS data says that non-farm sector mein informal enterprises ke andar employment badh rahi hai, which shows that formal organizations ke andar kam ho rahi hai. And this goes against what the government is trying to do. The government is trying to formalize everything, और उसके उसके against जाके informal sector के अंदर आपका employment जो है वो बढ़ रहा है. Then the other thing that he talks about is that हमारा GDP समय ये भी दिखता है कि हमारा current account deficit जो है वो बहुत minute होगा या फिर surplus में हो जाएगा. Now current account deficit basically क्या show करता है, it shows that we are demanding more from the world as compared to what we are selling. It also shows that we are importing, we are basically having more investment from the world. ठीक है, हमारा consumption हो रहा है, but अगर हमारा current account surplus हो जाता है, तो that means हमारा consumption भी गिर रहा है यहाँ पर country के अंदर. That also shows that there is some kind of problem in the consumption engine in India. Okay, so all of this shows you that negative side. Or jab aap answer likhoge kisi jaise GS paper 3 ke andar ya optional ke andar, specially agar aap answer likhoge, to you need to both of these sides to write a complete answer. Then very important article on explain page, folks. What is CRS? Commission for Railway Safety. Commission for Railway Safety जो है Railways Act 1989 के अंदर, and it is tasked to inspect, investigate and an advisory role to the railways. Specially कोई भी आपका रेलवे का इंसिडेंट होता है तो CRS goes into that. ठीक है, पहली चीज़ तो ये है. दूसरी चीज़, अच्छा मैंने लास्ट टाइम नहीं बताया था, रेलवे हेडक्वार्टर्स आपको देखने हैं. आई थिंक yesterday also I told you रेलवे हेडक्वार्टर्स. अगर नहीं बताया तो इंडिया का जो मैप, आपकी जो मैप वाली बुकलेट है, रेलवे सारे हेडक्वार्टर्स लिखोगे कि कौन कौन सा रेलवे है. जैसे फॉर एग्जांपल, वी हैव नदर्न रेलवेज, वी हैव ईस्टर्न रेलवेज, वी हैव साउथ वेस्टर्न रेलवेज. ये सारे रेलवेज लिखोगे और उनके हेडक्वार्टर्स देखोगे कौन कौन सी सिटीज़ के अंदर पड़ रहे हैं. ठीक है, देन वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू, CRS हैज टू रिपोर्ट टू द मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज, but its administrative control is with the Ministry of Civil Aviation. This is a pure
वाला क्वेश्चन, प्रीलिम्स वाला क्वेश्चन जो है, और यू यू शुड गेट दैट इनसाइट फोक्स. मतलब धीरे धीरे ना, आई वॉन्ट यू टू गेट दैट इनसाइट कि जब आप पॉलिटी पढ़ रहे हो, जब आप करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो, तो आपको या कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो, आपको पता चले कि हाँ यार ये चीज़ जो है ये प्रिलिम्स में पूछी जा सकती है इस तरीके से. सो डेवलप दैट नैक ऑफ गेटिंग दैट प्रिलिम्स वाला चीज़ भी, ठीक है. तो एंड इट्स इट्स बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट देर विल बी अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कि रेलवेज के ही आप एक्सीडेंट को आप पता कर रहे हो और आप रेलवे बोर्ड के अंदर ही हो, तो वो कन्फ्लिक्ट आ जाएगा. तो इसीलिए टू अवॉइड दैट कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, रेलवे का जो ये सीआरएस है, इसके जो ऊपर ओवरसीइंग पावर है वो रेलवे मिनिस्ट्री या रेलवे डिपार्टमेंट नहीं है, वो क्या कहते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है, ठीक है. और उसकी हिस्ट्री दे रखी है, हिस्ट्री इज नॉट दैट इम्पोर्टेंट, बट ये चीज़ इम्पोर्टेंट है. देन अगेन अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, ग्लोबल स्टॉक टेक, जिसको हम GST बोलते हैं, आपको पता होना चाहिए, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी. इट डज नॉट रिपोर्ट टू मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज, इट रिपोर्ट्स टू मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन. नाउ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इज दिस GST, ग्लोबल स्टॉक टेक. नाउ जब हमने पेरिस अग्रीमेंट साइन किया था 2015 में, तो उसमें हमने बात करी थी कि एवरी 5 ईयर्स वी विल टेक अ स्टॉक टेक. स्टॉक टेक क्या होता है कि आप असेस करते हो कि 5 साल में हमने किया क्या. जैसे हमने स्टॉक का इवेल्युएशन करते हैं कि अच्छा मेरे पास माल, अपनी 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 दुकान में कितना माल पड़ा हुआ है, वो मैं स्टॉक का आई एम टेकिंग कि अच्छा इतना इतना सामान ये पड़ा है, इतना सामान ये पड़ा है. सिमिलरली ग्लोबल स्टॉक टेक इज विद रिस्पेक्ट टू दिस पैरिस अग्रीमेंट, दैट एवरी 5 ईयर्स कंट्री विल कम टुगेदर एंड विल सी दैट वॉट हैव बीन एबल टू अचीव इन द लास्ट 5 ईयर्स. क्योंकि रिमेंबर आवर टारगेट इज कि हमारा 2100 तक 2 डिग्री सेल्सियस जो हमारा प्री इंडस्ट्रियल लेवल था उससे लेके अभी तक जो हमारा टेम्परेचर है 2 डिग्रीज को ना क्रॉस कर जाए. बट वॉट वी आर सींग इज दैट द करंट पाथ दैट वी आर ऑन, इट विल इंक्रीज मोर देन 3%, विच विल हैव डिजास्ट्रस इम्पैक्ट स्पेशली ऑन द ट्रॉपिकल कंट्रीज. ट्रॉपिकल कंट्रीज एंड देन सब ट्रॉपिकल कंट्रीज पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आएगा. तो दिस ग्लोबल स्टॉक टेक इज टेकिंग प्लेस एंड यू हैव दिस एनुअल मीटिंग एट बॉन इन जर्मनी. ठीक है, एनुअल मीटिंग होती है बॉन इन जर्मनी. तो दिस इज अनदर प्रिलिम्स पॉइंट दैट यू कैन नोट. एंड ग्लोबल स्टॉक टेक जो है उसके ऊपर इस साल डिस्कशन होने वाला है. इट इज़ सपोज टू हैपन एवरी 5 ईयर्स. देन IPCC के बारे में मैंशन है, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दिस IPCC वाले चीज़. एंड द वर्ल्ड नीड्स टू कट इट्स एमिशन बाई ऑलमोस्ट हाफ बाई 2030 फ्रॉम 2019 लेवल्स इफ टू अचीव दैट 1.5 डिग्री वाला टारगेट. तो 2 डिग्री तो ज़्यादा लिबरल टारगेट है, एक्चुअली हमें 1.5 डिग्री तक करना है, तो उसके लिए 2030 तक का टारगेट है हमारा. देन उसके बाद इसके ऊपर जो इश्यूज़ आ रहे हैं वो काफ़ी सारे हैं. जो लास्ट कॉलम है उसके अंदर ये बात करी हुई है सिमिलर फॉल्ट लाइंस. कंट्रीज़ कह रही हैं कि दैट इट इज़ द डेवलप कंट्रीज हु शुड डू इट फर्स्ट. तो जो हमारा CBDR का कंसेप्ट है, द कंसेप्ट ऑफ कॉमन बट डिफरेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, तो द डेवलपिंग कंट्रीज आर सेइंग दैट प्री 2020 ये अग्रीमेंट आने से पहले आपका पहले अग्रीमेंट चलता था क्योटो प्रोटोकॉल 1997. अगर आपको नहीं पता तो यू कैन रीड इट आउट, क्योटो प्रोटोकॉल 1997. तो क्योटो प्रोटोकॉल में डेवलप कंट्रीज ने प्लेजेस लिए थे कि दे विल रिड्यूस देयर इमिशंस बाय 5 और 6% ऑफ 1990 लेवल, बट वो उन्होंने आज तक नहीं किया. तो नाउ इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दीज डेवलप कंट्रीज टू इवन इंक्रीज देयर कॉन्ट्रीब्यूशंस. और कोई इम्पोजिशन नहीं होना चाहिए, ये डेवलपिंग कंट्रीज बोल रही हैं. और US और डेवलप कंट्रीज बोल रही हैं कि बिकॉज चाइना एंड इंडिया एंड अदर दीज डेवलपिंग कंट्रीज आर मेजर कॉन्ट्रीब्यूटर्स, दे शुड ऑल्सो कॉन्ट्रीब्यूट मोर. ठीक है, सो दीज आर दी इशूज, दीज आर दी फॉल्ट लाइन्स दैट हैव बीन डिस्कस्ड. Then another thing that I want you to read is the difference between augmented. Apple has come up with this AR/VR device. Actually, it's actually इनको पता नहीं क्यों नहीं इन्होंने mixed reality बोला. But has anyone tried? Has anyone tried VR? किसी ने try किया? It's a wonderful idea.
मे बी वंस आई हैव टाइम, थोड़ा सा अभी आजकल टाइम इज़ लेस, आई हैव वी आर डिवाइस, अ वेरी गुड वी आर डिवाइस विच इज़ मेटा का. आई वॉज एक्सप्लोरिंग इन बिटवीन कि हाउ टू टीच ऑन मेटा. ठीक है, मे बी वन डे आई गेट अ हैंग ऑफ इट एंड देन वी कैन हैव दिस क्लास इन इन मेटावर्स एज वेल. सो आई वॉन्ट यू टू बट वॉट वॉट आई वॉन्ट यू टू रीड अबाउट इज दिस AR, VR एंड MR, तीनों के बारे में आप पढ़ो, बट पढ़ के समझ नहीं आएगा, ये मैं आपको पहले बता देता हूँ. ठीक है, अगर इफ यू रियली वॉन्ट टू एक्सपीरियंस कि वॉट इज मिक्सड रियालिटी, वॉट इज ऑगमेंटेड रियालिटी, वॉट इज वर्चुअल रियालिटी, मैंने UPSC के टाइम में बहुत पढ़ा था, बट जब मैंने पहली बार ऑक्यूलस ग्लासेस पहने देन आई रियलाइज दैट ओ दिस इज अ सेपरेट वर्ल्ड. ठीक है, सो रीडिंग इट एंड एक्सपीरियंसिंग इट आर टू डिफरेंट थिंग्स. देन नथिंग मेजर हेयर. ग्रोथ, इंडियाज ग्रोथ इज एक्सपेक्टेड टू बी टू स्लो डाउन टू 6.2% इन दिस ईयर, क्योंकि वो पूरा ग्लोबल ग्रोथ सबका गिर रहा है, बट इट विल स्टिल बी वन ऑफ द मेजर इकोनॉमीज. PPI के बारे में ऑलरेडी, डिपॉजिट कवर एंड PPI के बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं कल, सो यू डोंट नीड दैट. लेट मी जस्ट सी बिजनेस स्टैंडर्ड में आई कैन. पीपल विद इकोनॉमिक्स ऑप्शनल. आई वुड सजेस्ट दैट यू कैन रीड टैक्सेस मस्ट बी लो इन लो ट्रस्ट इंडिया. यू कैन रीड दिस पर्टिकुलर आर्टिकल. That's the only article I would suggest you to read for now. People with economics optional only. Okay. So that's it for the day, folks. We will. I hope you've had a productive class. We will meet tomorrow at 5 a.m. Okay. And again, folks, one thing that I wanted to add is. Because we'll be talking about deep focus on Saturday, the new entrance. But I'll give you a small hint towards that is when you are studying, make sure that आपका फोन आपके पास ना हो. ठीक है, फोन को आप स्विच ऑफ कर लो या फिर फोन को सेपरेट रूम में ही रखो. ठीक है, बिकॉज दैट हैबिट ऑफ पिकिंग अप फोन. ठीक है, अगर आप डीप फोकस, वेन यू आर फोकस्ड एट वन पर्टिकुलर पॉइंट, तो आपका अगर ये कोई भी एक बार ऐप खुल जाती है, व्हाट्सएप खुल जाता है, तो आपका आपका ब्रेन जो है ना वो डाइवर्ट हो जाता है, और उसके बाद जो आपकी कंसंट्रेशन पावर है वो बहुत ही कम हो जाती है. यू विल बी रीडिंग बट यू विल नॉट बी एबल टू ग्रैस्प इट. इनफैक्ट आई फ्रॉम नंबर ऑफ बुक्स दैट वी बीन डिस्कसिंग इन द लास्ट 4-5 months, देर इज दिस बुक बाय दिस बुक कॉल्ड मॉर्निंग मिरेकल. ठीक है, एंड दिस इट इज मेंशन दैट इवन पीपल लाइक बिल गेट्स, ये कई बार एक एक महीने के लिए अपना कि मुझे सिर्फ सोचना है, वो अपने घर से बाहर एक ही हैज दिस प्लेस जहाँ पर कोई नो वन कैन रीच हिम आउट एंड ही इज़ जस्ट फोकसिंग ऑन स्टडिंग. सो डीप फोकस का जो स्टेट है दैट कैन ओनली कम व्हेन इट इज़ अनइंटरप्टेड. ठीक है, आपके पास वो अर्ज नहीं होना चाहिए कि नहीं मैं 2 मिनट एक बार फ़ोन देख लेता हूँ, वो 2 मिनट जो है वो बहुत दिक्कत देगा आपको. सो ट्राई टू, और उसमें कई बार हमारे पास ना जेस्चर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप यू कैन कीप अ बैग विच सेज दैट डू नॉट टच, कीप अ पॉली बैग या बैग रखो डू नॉट टच बिफोर स्टडिंग, और उसके अंदर उसको डाल के रखो. सो सम ऑफ दीज थिंग्स कम्युनिकेट एंड वो आपको बेटर आपको लगेगा कि अच्छा ठीक है मुझे उसको नहीं टच करना और वो सेपरेट रूम में. ठीक है, सो सम कंसंट्रेशन टेक्निक्स वी विल बी टॉकिंग अबाउट अगेन ऑन सैटरडे. बट फॉर नाउ make sure that especially if you're 2024 batch students folks, good 9 hours of study plus an hour of workout is required, and effective studying, and I'll reach out to you guys on Saturday ki how to plan up with your GS, suppose of GS ki coaching, kyunki some of you are not taking, how to plan that up as well. Okay, so thank you very much folks, I'll see you tomorrow at 5 a.m.